अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग विद नंद भाभी के साथ हम हाजिर हैं एक नई रेसिपी के साथ। आज हम आपको बनाना सिखाएंगे पीनट बटर एंड बनाना स्मूदी। इसमें हम कौन कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हम इसमें मिल्क लेंगे। मिल्क यहाँ मैंने एक गिलास से थोड़ा कम के बराबर दूध लिया है। पीनट बटर लेंगे, ये हम लगभग 2 टेबलस्पून के बराबर लेंगे। हनी हम 1 टेबलस्पून डालेंगे। आप हनी की जगह कोकोआ पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर हनी डाल रही हूँ। आप 1 टेबलस्पून हनी डालेंगे इसमें। 2 टेबलस्पून शुगर, 1 बनाना लेंगे और आइस क्यूब्स एज पर टेस्ट, आप जितना डालना चाहें। चलेंगे तो अगले इंग्रेडिएंट्स, अब हम इनकी मिक्सिंग की तरफ चलते हैं। बनाना काट के हम डाल देंगे इसमें। शुगर ऐड करेंगे। पीनट बटर हम 2 टेबलस्पून पीनट बटर डालेंगे इसमें। 2 टेबलस्पून पीनट बटर डालने के बाद 1 टेबलस्पून के बराबर हम इसमें हनी डालेंगे, शहद, आइस क्यूब्स डालेंगे और एंड में घी डाल देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्सचर में ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें और शेयर करें। थैंक यू सो मच।